मेरा नाम अविशेष बरनवाल है। मैं यहाँ पे आया तो बहुत हालत ख़राब थी उस दिन, मतलब तो मुश्किल थी। ऐसा लग रहा था क्या होने वाला, अभी हेल्थ रिजल्ट ऐसा हो गया था। कहीं पे भी मतलब बेड्स नहीं थे, सब तो नेगेटिव न्यूज़ बहुत थी और कोई रेफरेंसेस भी नहीं थे हमारे। लेकिन जस्ट कहीं से नंबर मिला, आ गए यहाँ पे। बहुत ही फैमिलियर, बहुत ही प्रोफेशनल एटमॉस्फेयर। नॉर्मली लोग नाला सपारा बोलते हैं, नाला सपारा बोलते हैं कि यार इतना प्रोफेशनल नहीं है, बट इस एड्रेस पे आप आइए, यहाँ पे आपको लाइफ मिलती है। सो बहुत अच्छा रहा है। द एक्सपीरियंस वॉज गुड। हर इंडिविजुअल, चाहे वो ऑफिस बॉय है, चाहे वो कोई भी बंदा यहाँ पे काम करता है, बहुत प्रोफेशनली मैनेज्ड है और वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से समझता है और वो इतनी क्रिटिकल चीज़ के साथ हैंडल कर रहा है, वो बड़ी बात है। तो आप बिल्कुल फुल कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ आइए और आपको एक अच्छी सेहत मिलती है। यहाँ पर केयर केयर करते हैं आपकी और क्योर करते हैं।